फ्रंट डिस्क ब्रेक कैसे चेंज करे जाते हैं तो देखते हैं, बने रहिए मेरे साथ। आइए। हेलो दोस्तों, यदि आपने मेरे को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरा ये यूट्यूब पेज है, इसमें आप यहाँ जाके मेरे को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप मेरे साथ जुड़े रह सकते हैं। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और मेरे साथ जुड़े रहिए, क्योंकि आगे में मैं आपको कई सारी ऐसी वीडियो दूंगा। और यदि मेरी आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ थम्स नज़र आएगा आपको, यहाँ से आप मेरे को थम्स दे सकते हैं और अपना सुझाव दे सकते हैं। तो प्लीज़ प्लीज़ ज़रूर की। तो ये रहा हमारा डिस्क ब्रेक। मैं कुछ टूल लेकर आया हूँ अपने पास, तो देखते हैं खोल के। ये दो बोल्ट खोल के मैंने डिस्क मशीन बाहर निकाल दी है इसकी। अब यहाँ देख सकते हैं आप। चलिए मैं इसको खोल के बाहर दिखाता हूँ। सबसे पहले हमने इसको ये लॉक दे रखा है, इस लॉक को बाहर निकाल दिया। ये लॉक बाहर निकल गया है। अब मैंने ये कील रखी है अपने पास, इस कील को मैं इसके अंदर डालता हूँ। ये पिन निकाल दी मैंने। अब ये रहे डिस्क पैड। अब यहाँ देख सकते हैं ये बिल्कुल घिस चुके हैं। अब मैं नए डिस्क पैड दिखाता हूँ आपको। ये यहाँ रख देता हूँ मैं। यहाँ मेरे पास रॉयल एनफील्ड के नए डिस्क पैड हैं, इसको मैं खोल के देखता हूँ। ये रहे डिस्क पैड। ये रहे डिस्क पैड, ये पुराने। अब देख सकते हैं आप कितने घिस चुके हैं ये। यहाँ देखिए इसका लेदर बिल्कुल घिस चुका है। और जब ये लेदर घिस जाता है तब एक साउंड चालू हो जाता है, क्योंकि ये इसका जो लोहे का पार्ट है इस पर टच होना चालू हो जाती है डिस्क पैड। ये देख सकते हैं। तो आइए तो दोस्तों देखते हैं इसको फिट कैसे करते हैं डिस्क पैड को। यहाँ मैंने पहला डिस्क पैड लगा दिया, दूसरा पैड लगा दिया। ये पिन इसकी, इसको डाल के मैं थोड़ा सा ठोक देता हूँ। ये इसका लॉक मैंने लगा दिया। अब पेचकस से मैं हल्का सा इसके अंदर गैप देख देता हूँ। ठीक है गैप, तो इसको मैं इसके अंदर फिट कर देता हूँ। तो आप लोगों ने देखा कितने आसानी से डिस्क पैड चेंज कर दिए और डिस्क पैड कैसे चेंज करे जाते हैं। यदि मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया तो इसको दूसरों तक का पहुँचाइए। और अभी तक आपने मेरे को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब करें।